जय हिंद दोस्तों। गुरुकुल डिफेंस एकेडमी लाडनू के पेज पे आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं वो है रनिंग के टाइम पे सांस क्यों फूलती है। जो युवा सेना में भर्ती होना चाहता है उसको अच्छी तरह मालूम है कि रनिंग का कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। तो आज मैं आपको सिंप्लीफाइड मेडिकल एक्सप्लेनेशन बताऊंगा। सांस फूलना आपके दिल और फेफड़ों की कैपेसिटी पर डिपेंड करता है। जब भी आप तेज़ दौड़ते हो या लंबा दौड़ते हो, आपके दिल की धड़कन तेज़ चलने लग जाती है, सांस की रिदम तेज़ चलने लग जाती है। क्यों तेज चलती है? क्योंकि उस वक्त आपकी बॉडी को वो एक्सरसाइज करने के लिए, उस मसल्स को एक्सरसाइज करने के लिए, आपकी बॉडी को वो काम करने के लिए ज़्यादा ऑक्सीजन चाहिए। ज़्यादा ऑक्सीजन तुरंत तुरंत देना ये भी अपने आप में एक एक्सरसाइज है। क्यों? क्योंकि अपने आप में आप जब भी वो एक्सरसाइज रेगुलर करने लगते हो तो आपकी बॉडी वहाँ जाने वाली खून की नसें बढ़ा देता है। धीरे धीरे आपकी कैपेसिटी बढ़ती है। जब आप सांस रोक कर रनिंग करोगे तो सांस फूलेगा ही फूलेगा, लेकिन आप बीच बीच में सांस लेते रहोगे तो आपका सांस नहीं फूलेगा या फिर कम फूलेगा। हर किसी की एक कैपेसिटी होती है। मैराथन दौड़ने वाले का भी सांस फूलता है। आप उस कैपेसिटी को धीरे धीरे बढ़ा सकते हो। मैं उम्मीद करता हूँ कि सांस फूलने का बेसिक कंसेप्ट आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि फ्यूचर में मैं आपको और भी इंफॉर्मेशन दे सकूं अपने वीडियो के माध्यम से। थैंक यू सो मच।